Good afternoon, ladies and gentlemen. I am Diya Shah, and it is a pleasure to be here among such great literary figures. For our session, we will be discussing about inner power, energizing the mind and powerful existence. Power is defined as the ability to act or to have influence over others. This ability enables a feeling of control over circumstances. True power is when we have the ability to act and influence our decisions by our choice. If we are in touch with our inner power, we act from our greatest power. So what is this power? And how do we get in touch with it? To learn more about it, I would like to call Mr. Rajyogi Brahma Kumar Nikunjji. He is a young spiritual leader and educator. He is a leader of the Brahma Kumaris who has dedicated his life towards the world and self-transformation. He is a linguist in 6 languages and has been writing weekly columns all over the country in Nepal and in the United Kingdom. Accompanied by Ms. Meghna Gandhi, an inner power expert, therapeutic art life coach and life mentor, she has received awards and recognition from various national and international institutions. She has published 4 different books, and her articles have also been published across newspaper and magazines on global scale. This session will be moderated by Ms. Ranjana Tripathi, an ICF US certified coach with specialization in life purpose, spiritual growth, and transformation. During the pandemic, she has addressed 10,000 people through webinars on self-growth and personal development. Please welcome them with a round of applause. Hello. I hope the voice is audible. Yeah, I can hear. So thank you so much. And it is a privilege to be a part of this session as a moderator, because this is one topic which I'm very passionate about. I'm working from last so many years. And the best part is we have wonderful guest speakers here. So starting with the topic, as we know, it is inner power, energizing the mind and powerful existence. Now let us break this entire sentence into a very simple statement. I'll just explain it in Hindi. Can it be said, like, if life can be simple, mind can be simple, kya aisi zindagi hum jee sakte hain ki life aur mind simple ho? Current scenario ko dekhte hue kya lagta hai ki life to simple hi hai, mind thodi complex aur problematic hoti ja rahi hai aajkal. तो अगर हम सारी स्क्रिप्चर्स के अकॉर्डिंग बोले तो हमारा जो ह्यूमन एग्जिस्टेंस है, इट इज़ अ हाईली प्रिविलेज्ड ब्लेसिंग दैट वी गेट. आपको ह्यूमन बॉडी जो मिला हुआ है वो बेसिकली आपके पास्ट मेरिट्स, अच्छे कर्माज और संस्कार के कारण आज वो जो ह्यूमन बॉडी हमें मिला है वो उसके कारण है. और उसका पर्पज़ खाली यही होता है कि आप अपने पास्ट किसी कर्मा जो आपकी बैगेज चली आ रही है उसको रेक्टिफाई कर सकें, रीसरेक्ट कर सकें और एक अच्छी ज़िंदगी, एक अच्छी हैप्पी लाइफ लीड कर सकें. इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता है गॉड का कुछ और प्लान था. बट अनफॉर्चुनेटली आज के सिनेरियो में व्हाट वी सी इज़ लाइफ सिंपल तो नहीं है. बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस माइंड लेवल पे आ चुकी है और सबसे ज़्यादा कंसर्न एरिया आज के हमारे यूथ का है. सो इसी चीज़ के ऊपर हम लोग आज डिस्कशन करने जा रहे हैं, जिसमें मैं सबसे पहले तो आपसे निकुंज जी पूछूंगी, जो हम पीछे बिहाइंड द सीन भी बात कर रहे थे, कि व्हाई इज़ दिस. जब गॉड ने ये प्लान नहीं बनाया, जब भगवान ने नहीं बोला कि लाइफ को कॉम्प्लिकेट करो और अपनी एग्जिस्टेंस को सेलिब्रेट करो, वैल्यू करो जो बॉडी आपको मिली हुई है. और आज के दिन में डिप्रेशन, सैडनेस, लोनलीनेस इतना ज़्यादा है कि बच्चे बच्चे तक सुसाइड करने का सोच रहे हैं. सो वॉट एग्जैक्टली इज़ गोइंग अराउंड? क्या ऐसा सिचुएशन हो रहा है? माइंड इतनी कॉम्प्लिकेटेड क्यों हो रही है? ह्यूमन एग्जिस्टेंस इतनी अंडर वैल्यूड क्यों है? हम इसको इतना अंडर वैल्यू क्यों कर रहे हैं? निकुंज जी आपके लिए ये. एनी दोनों बोथ बोथ लैंग्वेज. नमस्कार सभी को. हेलो टू एवरीवन. शॉर्ट एंड स्वीट आंसर इसका यही है कि परिपेक्ष जो है, सिनारियोस, जब 50 साल पहले आप जाओ, 100 साल पहले जाओ, तो ज़मीन वही थी, आकाश भी वही था, जो भी नदी समुंदर ये सब था ही, कुछ चेंज नहीं हुआ. परंतु कोई कब जन्मा, कोई कब जन्मा, कोई कब जन्मा. तो जैसे हम कहते
व्हेन वी ट्रैवल एट ए हाइट, हिल स्टेशन पे जाते वहाँ की हवा चेंज हो जाती, ऐसा क्यों? क्योंकि भी वो ऊंचाई पे है. जब आप हवाई जहाज में बैठते, व्हेन यू ट्रैवल बाय प्लेन, वंस द प्लेन टेक्स ऑफ, वट एवर यू सी डाउन, इट बिकम्स टाइनी. सो एवरीथिंग इज इन आवर माइंड. हम कौन सी चीज को बड़ा बनाना चाहते हैं, कौन सी चीज को छोटा, इट ऑल डिपेंड्स ऑन आवर एटीट्यूड. बिकॉज आवर एटीट्यूड्स आर डिसाइडेड बाय आवर सेल्व्स ओनली, नोबडी कैन डिसाइड फॉर अस. तो जीवन में आने वाली कोई भी समस्या है, उसको छोटा करना है कि बड़ा? छोटा करना है तो हवाई जहाज में बैठ जाओ, सब छोटा दिखेगा. बड़ा करना है तो नजदीक जा, फिर बड़ा दिखेगा. छोटी बात भी कई बार बड़ी हो जाती है. तो ये यू शुड लर्न टू ट्रेन योर माइंड, यू शुड लर्न टू काइंड ऑफ आई वुड से गिव कमांड्स टू योर माइंड. बिकॉज जब हम कहते हैं कि भाई आज मेरा मन है ना थोड़ा ठीक नहीं लग रहा है, मेरा मन, मन का मैं नहीं, मेरा मन, तो मैं मन का मालिक हूँ और मालिक जो है वो नौकर को ऑर्डर करता है. तो समस्या ये है कि हम मन के अधीन हो गए हैं. मन हमारा अधीन होना चाहिए, उसके बदले हम मन के अधीन हो गए, इस वजह से ये सब हो रहा है. और आपकी बातों से मुझे एक और लाइन जो इन्होंने बोला कि हवाई जहाज में जाओ तो चीज़ें नीचे छोटी दिख रही है, और अगर आप सामने देखो तो आपको बड़ा दिख रहा है. तो अगर आप इसको थोड़ा डिफरेंट एंगल से समझें, तो अगर हम सरफेस लेवल पे, मतलब रूटेड नहीं रहते हैं, हमारा इंडिया में जो सबसे बड़ी चीज़ जो हम मानते हैं कि हमारी बेसिक लाइफ रूटेड है, बहुत ग्राउंडेड है, विलेज से हम कनेक्टेड हैं, तो रूरल इंडिया हमारी जो हाईलाइटेड है. लेकिन क्या होता है कि जब हम ग्राउंडेड नहीं रहते हैं, हवा में ज़्यादा उड़ते हैं, इन द सेंस हम कोई चीज़ को लॉजिकली रैशनली नहीं सॉल्व कर रहे, हम सिर्फ किसी को देखकर इन्फ्लुएंस हो रहे हैं, उसकी प्रैक्टिकलिटी को नहीं समझ रहे हैं, तो डेफिनेटली क्या होता है, कहीं ना कहीं हम वापस धक्का खाते हैं. तो आज के दिन में जो मेंटल इश्यूज़ हो रही हैं या कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं, अगर हम ज़्यादा ग्राउंडेड रहे, मतलब प्रैक्टिकली एंड रैशनली स्पिरिचुअलिटी को या अपने पर्सनालिटी को या अपने ह्यूमन बर्थ के जितने चैलेंजेस हैं उनको समझे, तो शायद हम डील भी कर लेंगे और बहुत अच्छे से सर्वाइव भी कर लेंगे. तो ये एक आपके उस लाइन से एक मेटाफोर जैसा मुझे कनेक्ट हुआ. मेघना जी, मेरा आपसे सवाल है, मैं और आप एक ही सेम फ्रेटर्निटी के हैं, तो आई एम टोटली इंटूइट कि आपको कैसे कैसे तरह के लोग के संग डील करना पड़ता होगा. तो जहाँ तक बात आती है पर्सनल ट्रांसफॉर्मेशन, माइंड डेवलपमेंट, अपने को सेल्फ कंट्रोल करना एंड ऑल दो जो सेल्फ ग्रोथ रिलेटेड टॉपिक्स है, उस पर आप चाहे ग्रुप की सेशंस लो चाहे इंडिविजुअल लो, आपको कहीं ना कहीं ये रियलाइज़ तो होता होगा कि जब मैं इन लोग को एक स्टेप करने कुछ बोलती हूँ अपनी पर्सनल डेवलपमेंट के लिए, मुझे चार स्टेप वो पीछे जाते हुए दिखते हैं. व्हाई इज़ इट सो डिफ़िकल्ट अपने लिए एक छोटा स्टेप लेना जो आपका पर्सनल ग्रोथ में हेल्प करेगा, आपकी लाइफ में हेल्प करेगा? तो वो चैलेंजेस आपको क्या लगता है, जब आप उनसे बात करते हो या उनके सेशंस लेते हो, कौन सी ब्लॉकेजेस, हिकअप्स, हर्डल्स आपको दिखता है लोगों में जनरली अपने को खुद को नहीं पर्सनल ग्रोथ की जर्नी में जाने के लिए? और अगर आप उनको बोलते भी हो जाने, तो कौन से ऐसे स्टेप्स हैं जो वो नहीं करते लेकिन आपको पुश करना पड़ता है और या आप उनको हैंड होल्डिंग करती हैं कुछ एक लेवल तक, वो हम लोग जानना चाहेंगे. धन्यवाद. नमस्कार सभी को. ये जो क्वेश्चन है ना वो बहुत दिल से जो आपने पूछा है, बताया है कि कैसे वो कंफ्यूज हो जाते हैं, फर्स्ट स्टेप लेना कहाँ पे उन लोग को डिफ़िकल्ट होता है. सबसे पहला क्वेश्चन यही हम लोग को पूछते हैं या उनको अवेयर कराते हैं, हु यू आर, क्योंकि उनको पता ही नहीं है कि वो कौन है. एक्चुअली यूनिवर्स ने तुम्हें अहम ब्रह्मस्मि करके ही भेजा है, हमें खुद को ही परमात्मा करके ही हमको तो भेजा है, और हम परमात्मा को ढूंढने के लिए बाहर जाते हैं, अंदर जाने की जगह पे. तो सबसे पहले वहाँ पे ही वो दिक्कत आती है जो फर्स्ट स्टेप प्रोसेस में जाते हैं, कि वो अपने आप को एक्सेप्ट नहीं कर पाते. जो भी हो, कोई भी लेवल का हो, स्त्री हो, पुरुष हो, मल्टी हो, सिंगल हो, कुछ भी हो, बट वो एक्सेप्टेंस मोड आने में उनको डिफ़िकल्ट लगती है. और जैसे आपने पूछा कि विच इज़ द फर्स्ट प्रोसेस, कहाँ पर आप उसको पुश करती है, मेरा एकदम इजी स्टेप्स में आपको बताती हूँ. मैं सिर्फ इतना ही बोलती हूँ
जस्ट नो योर नेम. आप शुरुआत वहाँ से ही कीजिए. फॉर एन एग्जाम्पल, मेरा नाम है मेघना. सो मेघना का मीनिंग क्या है? आप किसी को बोले आप कौन है, तो कोई बोलेगा शरीर है, कोई बोलेगा आत्मा है, कोई बोलेगा मैं मेघना हूँ, कुछ भी ऐसा. तुम एक सिंपल कि अपने आप को जानने के लिए एकदम सिंपल स्टेप, इजी स्टेप, जस्ट नो योर नेम. मेरे नाम का मतलब मेघना. मेघना यानी कि बादल. अभी मेरा काम कैसा है? बादल कैसे काम करते हैं? समुद्र से पानी लेता है, उसको बाष्पीभवन में प्रोसेस में जाता है, और फिर अपने आप वो इतना प्रेम से कितना सारी जगह पे घूम घूम के सब सीखता है, करता है, और फिर वापस समुद्र को ही देता है, सृष्टि को ही देता है. तो बस मेघना भी ऐसी है, बादलों जैसी, जो ये सागर रूपी समुद्र से ज्ञान इकट्ठा करती है, अपने तरीके से, अपने प्रेम से, अपने कृतज्ञता से उसे मिक्स एंड मैच करती है, और प्रेम के साथ वापस वही सृष्टि को समर्पित करती है. इजी वे टू नो माई सेल्फ. तो यही, इसी तरह से आप अपने नाम का मीनिंग ढूंढिए और देखिए आप क्या काम करते हैं, आप क्या कौन से फील्ड में हैं, सिर्फ वही ऑब्जर्व कीजिए. आप धीरे धीरे ये प्रोसेस में आगे बढ़ते जाएंगे. थैंक यू मेघना जी. मुझे लगता है कि ये जो स्पेशल इंग्रेडिएंट है वो है सेल्फ लव का, विच इज़ मिसिंग अ लॉट. सेल्फ लव कंडीशन माइंडसेट के अकॉर्डिंग चेंज हो रहा है एवरी डे. कोई किसी से कंपटीशन है, कोई किसी की एक्सपेक्टेशन है, कोई किसी की एक्सपेक्टेशन दूसरी की आप कर रहे हो पूरा, तो कभी आप अपना एक्सपेक्टेशन पूरा नहीं कर पाते हो. तो ये सारे जो टर्म्स है जो आपकी पर्सनालिटी को कहीं ना कहीं डाइल्यूट कर दे रहा है, और उस डाइल्यूट होने के कारण आप अपने को प्यार करना बंद कर देते हैं, और इसी रीज़न से आपकी पर्सनल ग्रोथ की जर्नी बीच में ही रुक जाती है. मुझे लगता है इनका यही था पॉइंट कि सेल्फ लव, प्लीज़ पुट मोर इन्ग्रीडियंट्स इन योर लाइफ. सेल्फ लव ज़्यादा आप बढ़ाओ, और ज़्यादा जजमेंटल मत हो, जो आज की दुनिया में शायद बहुत ज़्यादा हो रहा है. और इसी के साथ साथ माइंड का डिस्ट्रैक्शन लेवल भी बहुत बहुत हाई है हमारे यहाँ पे. निकुंज जी, मैं आपसे भी पूछना चाहती हूँ, और मेघना जी आपसे भी, कि हम तीनों अपने अपने लेवल के स्पिरिचुअल जर्नी पे हैं. ऑब्वियसली ये हमें लीड कर रहे होंगे, लेकिन जो भी जर्नी है, जब भी स्टार्ट हुआ ये जर्नी, बिकॉज इट इज़ अ लिटरेचर फेस्टिवल, सो आई कैन नॉट रूल आउट वन क्वेश्चन रिलेटिंग टू लिटरेचर. जैसे मैं एक एग्जाम्पल दे सकती हूँ, 2020 में कोविड के पहले देर वॉज अ वेरी पर्सनल ट्रैजिक इवेंट एट इन माई फैमिली. मैं आई लॉस माई ब्रदर, और जब तक कि मुझे वो ग्रीफ प्रोसेस करने का मौका मिलता कि मैं ग्रीफ प्रोसेस करूँ, आई कुड नॉट, बिकॉज कोविड आया और एवरीबडी वॉज आइसोलेटेड, कोई किसी से नहीं मिल रहा था, वी हैड नो फैमिली मेम्बर्स हियर, एंड माई हस्बैंड वॉज डेली गोइंग टू ऑफिस हैंडलिंग 700 वर्कर्स एंड ऑल. सो वो एक फियर भी था कि एवरी डे इज़ गोइंग, एवरी सबके घर में हस्बैंड घर पे हैं, मेरे घर में नहीं थे बिकॉज उनका काम नहीं बंद था, एंड बेटे का 12th का एग्जाम एंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम, तो सम हाउ आई कुड नॉट प्रोसेस माई ग्रीफ. ड्यूरिंग दैट टाइम आई वॉज सो मच हैविंग डिफरेंट क्वेश्चन अबाउट लाइफ, ऑल दो आई वॉज थिंकिंग आई एम स्पिरिचुअली इवॉल्व, बट मेरे बहुत सारे सवाल ऐसे आ रहे थे जो मुझे जानना था भगवान से कि ये क्यों, ऐसा क्यों हुआ, ये ट्रैजिक डेथ क्यों हुआ, मेरी फैमिली में ऐसा क्यों हुआ. मतलब आप सोचो, हर इंसान की सिचुएशन के हिसाब से उसके क्वेश्चंस बनते हैं, एंड यू नीड समबडी हु कैन गाइड यू. उस वक्त मेरे पास कोई नहीं था जो मुझे गाइड कर सकता. सो व्हाट आई डिड वाज, मैंने श्रीमद् भगवद गीता निकाला अपने ऑफिस में, और मैंने ये संकल्प करके खोला कि जो पेज मैं खोलूँगी वो मेरा सवाल का जवाब होगा. और आप बिलीव करें या ना करें, वो हर पेज में मुझे अपने सवाल का जवाब मिलता था. सोल क्या करने आता है दुनिया में, ह्यूमन बॉडी क्या है, रिलेशंस क्या है, पैटर्न्स क्या है, हमें ये ट्रॉमा क्यों होता है, हमें कर्म क्या करना चाहिए, सारी चीज़ों का आंसर उसमें था. तो मैं ये बात पे बहुत बिलीव करती हूँ कि कहीं ना कहीं जो हमारे बड़े बुजुर्ग बोलते थे कि मेक योर फ्रेंड्स, सोच समझ के मेक योर फ्रेंड्स, That is really relevant. तो friends नहीं अगर हैं, make books your friends. So books का impact हम लोग के life में बचपन से ही होना चाहिए. और आज जो distracted mind है वो शायद इसलिए भी है कि वो वाली hold अभी भी बच्चों में नहीं है. But मेरे life में तो books का impact बचपन से था.
आप लोग के भी में होगा, निगुन जी मुझे लगता है आप में भी होगा, कुछ ना कुछ आपने बचपन में पढ़ा होगा जो आपको इन्फ्लुएंस किया होगा, या आप पढ़ते आए हैं अभी तक। मेघना जी आपने भी ज़रूर कुछ ना कुछ पढ़ा होगा जो आपने सोचा होगा कि ये लाइफ में ये काम मुझे करना है, बिकॉज दिस इज़ समथिंग विच इज़ अट्रैक्टिंग मी मोर, बिकॉज आई बींग अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर आई शिफ्टेड टू अ लाइफ कोच। यू मस्ट हैव डन समथिंग देन यू शिफ्टेड एज अ लाइफ कोच। निकुन जी का अपना एक अपना हिस्ट्री है। तो बेसिकली कौन से ऐसे बुक्स हैं, कौन से ऐसे आर्टिकल्स हैं जो आप हमारे ऑडियंस के साथ शेयर करना चाहते, जो ये भी अगर ये ऑलरेडी सब लोग अपने अपने जर्नी में हैं, बट कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसा होगा जो उनको हेल्प करेगा किसी भी पार्ट ऑफ देयर जर्नी में। तो निकुंज जी पहले आप स्टार्ट कीजिए। आई वुड लाइक यू टू शेयर योर लिस्ट ऑफ बुक्स एंड आर्टिकल्स इफ एनी। सो इफ यू लुक एट द डिक्शनरी मीनिंग ऑफ द वर्ड लिटरेचर, what it would tell you that, you know, it's a work of artistic this thing for a artistic work of merit. And it has come from the word letter. Everyone knows Latin word. How many of us have today continued with writing letters to each other? I would say the best literature is the letters which you have written to someone whom you love. True. And I still cherish few letters which my teachers had written to me while I was studying. I still cherish those letters. मैंने अब तक संभाल के रखे हैं। तो वो जो दिन थे बचपन के, वो किताबों के बीच में, वो गुलाब की पंखुड़ियाँ डाल करके, ये आज के जनरेशन को तो है ही नहीं इसका कुछ। और अ लॉट ऑफ अस वी यूज टू हैव दिस हैबिट ऑफ राइटिंग सम डायरी और समथिंग, राइटिंग एक्सपीरियंस, उसके बीच में भी वो गुलाब की पंखुड़ी कभी ये रख करके, या तो कोई बुक मार्क अच्छा वाला है कोई जिसमें कोई स्लोगन है। सो व्हाट आई वुड से इज दैट, ऑफकोर्स आई हैव नॉट बीन ए एविड बुक रीडर, बट आई स्टडीड इन ए मीडियम इंग्लिश स्कूल, सो आई यूज टू हैव लॉट ऑफ इन्फिनिटी complex about speaking English. So my teacher told me, you just read Times of India 5 times a day. Okay. So whatever English I could speak today is because of Times of India. Okay. I used to read Times of India every day. I used to note down what I would not understand, dictionary lekar ke usme main dekhta tha, again wapas padhta tha. What I want to say is that one should make a habit to read. It can be anything. बट बिकॉज पीपल फील कि नहीं, अभी तो बोला है डिजिटल इंडिया हो रहा है, डिजिटल इंडिया भाई भले हो जाए डिजिटल इंडिया, परंतु किताब की अपनी खुशबू है, कागज़ की अपनी खुशबू है, उसका प्यार अलग है। एंड मेडिकली स्पीकिंग इट रिलीजेज मूड एनहांसिंग न्यूरो ट्रांसमीटर, ये प्रूवड है। जिस चीज़ के लिए जो कहते हैं वी नीड ए हाई, वी नीड ए हाई, वॉट इज दैट हाई? डोपामाइन। दिस यू रीड 2 pages and sleep, automatically you will get sleep. There is a hormone called serotonin, it releases. तो ये सब proved है, सब जान करके भी हम नहीं करते, वो इसीलिए कि who will carry a book? Fine, you write something and read. But what I say is that one should make a habit to read, otherwise what would happen today? We would become a society जो हो गया है, where एक एक साल के बच्चे को चश्मा लग गया है। तो मुझे भी लगी है, ठीक है ना? तो मुझे तो नहीं है कोई चश्मा आज तक। तो द रीजन इज वी हैव स्टॉप रीडिंग, स्टार्ट रीडिंग, स्टार्ट एंजॉयिंग इट, वी शुड गो बैक टू फ्रॉम वेयर वी हैव कम। बट डू यू वांट टू रेफर सर्टेन बुक्स टू आवर ऑडियंस वेयर दे कैन स्टार्ट रीडिंग एटलीस्ट फॉर देयर पर्सनल ग्रो जर्नी और स्पिरिचुअल जर्नी? आई कैन सजेस्ट व्हाट आई डिड, रीड गुड न्यूज़पेपर्स for the spiritual growth as well. I had an interview today. I said that this word spiritual and meditation, they irritate people a lot. Repel करता है कि हाँ बहुत हो गया। But what I would say is, do what makes you happy and be happy in what you are doing. Great. Okay. मेघना जी आप कुछ reference देंगी books का? फिर हम उसके बाद लास्ट क्वेश्चन में ही आने वाले हैं। यस, मेरा मेन पॉइंट यही है कि पहले अपने आप को पढ़ो,
That is the first thing. Mm. Second, definitely you can take a reference of Srimad Bhagavad Gita, जो overall है, universal है. I agree. But उसके साथ मैं यही बताती हूँ कि जो आपका खुद का कोई धर्म है जिससे आप कहीं ना कहीं संस्कार से बड़े हुए हैं, कोई हिंदू है, कोई मुसलमान, कोई सिख है, कोई क्रिश्चियन है, तो वो इस संस्कार से बड़े हुए हैं, तो आप उसका भी, खुद का भी स्क्रिप्चर्स जो भी है, बाइबल है, कुरान है, जो भी आप मानते हो उस पर भी गो थ्रू, आप उसको भी पढ़िए. सभी धर्म एक ही बात बोलते हैं. दैट इज द मेन थिंग कि वो सभी धर्म आपको यही सिखाएंगे, अपने आप को पढ़ो. दैट इज द फर्स्ट पॉइंट एंड लास्ट पॉइंट. डू यू रीड योरसेल्फ? सो सेल्फ एक्सेप्टेंस, सेल्फ लव, एंड देन एक्सेप्टिंग वॉट एवर इज हैपनिंग इन योर लाइफ एंड जस्ट ट्राइंग टू फाइंड अ सोल्यूशन रादर देन यू नो कंट्रोलिंग इट in a very obsessed way. It is not only reading, you can do mandala art, drawing art, वहाँ पर भी आप अपने आप को बहुत अच्छी तरह से आप अपने, क्योंकि कई लोग को ऐसा होता है, अच्छा अक्षर शब्द ये नहीं समझ में आता है, बट कई टाइम एकदम रिलैक्स के लिए, मूड के लिए, जस्ट डू मंडाला आर्ट. दैट इज़ अ वेरी नाइस टेक्निक टू रीड योर सेल्फ ऑल्सो एंड रिलैक्सिंग्स. ओके, थैंक यू सो मच. अब हम लास्ट क्वेश्चन पे आ रहे हैं जो कि टेक अवे होगा इस सेशन का. जैसे हम जानते हैं कि गट इज़ आर सेकेंड ब्रेन, सो वी कैन नॉट रूल आउट कि माइंड एंड बॉडी इज इंटरडिपेंडेंट. अगर आपका बॉडी सही नहीं चल रहा है तो वो माइंड पे इम्पैक्ट होगा, माइंड पे इम्पैक्ट है तो डाइजेस्टिव सिस्टम पे इम्पैक्ट होता है. तो बेसिकली आज क्योंकि हम निकुंज जी के साथ भी हैं और मेघना जी के साथ भी हैं और हम माइंड के ऊपर बात कर रहे हैं एनर्जाइजिंग के लिए, तो बेटर है कि थोड़ा डिटॉक्सिफिकेशन डाइट इन द सेंस कि पर डे कैप्सूल वाइज अगर हम लें कि हर दिन के हिसाब से हम अपने आप को डिटॉक्सिफाई कैसे कर सकते हैं. फिजिकल तो है ही, माइंड बॉडी एंड सोल तीनों को कंसिडर करते हुए कि हम डिटॉक्सिफाई रह के अपने हर दिन को एक कैप्सूल की तरह लें, वन डे कैप्सूल. क्या करते हैं हम लोग, क्या कर सकते हैं? दिस इज़ द लास्ट क्वेश्चन फॉर द सेशन एंड आई थिंक ये टेक अवे सबके लिए बहुत इम्पोर्टेंट होगा. आई वुड जस्ट पुट इट सिंपली दैट लुक, नन ऑफ अस हैव द कैपेसिटी टू चेंज द वर्ल्ड अराउंड अस. इट नीड्स लॉट ऑफ पावर. व्हाट वी कैन डू इज दैट वी कैन ट्राई एंड पुट इन लिटिल एफर्ट्स टू चेंज आवर सेल्व्स एंड फॉर दैट द सिंपलेस्ट एंड चीपेस्ट मेथड which I'd like to share with all of you. Everyone in this world today, they want peace. True. There is no one who does not want peace. And that is what you have to do is, no need to learn any meditation, no need to go into any kind of spirituality. Forget it. 60 minutes of that 59 minutes, you are the boss. 1 minute, just shut up. I am just asking you to give me 1 minute out of 60 minutes. Do this 10 times a day, which comes to 10 minutes. Is it possible? Tell me. Raise your hands who feel. Yeah, is it possible? Raise your hands, those who feel it's possible. Out of 60 minutes, just 60 seconds. Just do it 10 times. Deposit it in your account. This account is of peace account. Open this account today, perhaps that is the biggest gift savings you can give me. Save it for yourself. So per month it would be 300, per day 10, per month it would be 300 minutes. Save it for you, for yourself, for your family. It would help you someday, just like you have deposited money in your bank account. True. These minutes of peace deposited by you, by keeping quiet, they will help you. Just do this much. That's enough. True, very true. Meghna ji, aapka input. Nikunj ji ne bahut sahi bataya hai. This is already I am implementing. Okay. Ye bahut zaruri hai. But add on to this, to connect with yourself, just forgive yourself first. Whatever the situations in your life, whatever habits you have, whatever it is, just forgive yourself
ग्रीव ग्रैटिट्यूड टू योर सेल्फ एंड यूनिवर्स, क्योंकि आज यहाँ पे आप यहाँ धरती पे हो, इट्स ब्यूटिफुल वर्ल्ड, सो बी ग्रेटफुल टू योर सेल्फ एंड लव योर सेल्फ. ट्रू, वेरी ट्रू. सो सोने के पहले अपने को माफ़ करके, लोगों को भी माफ़ करके, क्योंकि आप लोग कई बार हम जजमेंट लेके सो रहे होते हैं और नेक्स्ट डे भी वही थॉट प्रोसेस से हम उठ रहे होते हैं, वही एनर्जी से नेक्स्ट डे कैरी फॉरवर्ड हो रहा होता है. तो अगर आपने बैगेज रात को ही ख़त्म करके फेंक दिया कचरे की तरह बाहर, तो नेक्स्ट डे आप एकदम फ्रेश उठेंगे. सो दिस इज़ नॉट अ गिफ्ट फॉर अदर्स, इट इज़ अ गिफ्ट फॉर यू. सो वेर यही चीज़ से हम ये सेशन एंड करेंगे कि ये टेक अवे जो आपको मिल रहा है वो आप प्लीज़ इसको इम्प्लीमेंट करिए. और जो बुक्स का तो खैर स्पेशली कोई नाम नहीं था, लेकिन बहुत अच्छी पॉइंट शेयर की गई है. तो आप अगर अपना पर्सनल डेवलपमेंट जर्नी को स्टार्ट करना चाहते हैं तो प्लीज़ टेक दैट फर्स्ट बेबी स्टेप, डोंट हेजिटेट. थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग. थैंक यू. द माइंड ऑल्टरिंग सेशन. थैंक यू फॉर गिविंग अस एन इनसाइट ऑन हाउ टू इम्प्रूव अवर सेल्फ फर्दर. Now we will present the mementos to the dignitaries. I would like to call Dr. S.K. Nanda and Mr. Umashankar Yadav to present the memento. Brahma Kumaris would like to felicitate the panelists and Mr. Umashankar Yadav. So kindly put your hand together for this kind gesture.